इश्क का सफर, शायरी में सजी मोहब्बत की दास्तान। पुरुष शायर अमर। हाथ जोड़कर आदाब महतरमा। आपकी शायरी का नाम बहुत सुना है, आज रूबरू होने का मौका मिला है। महिला शायरा सिया मुस्कुराते हुए। आदाब जनाब, आपकी शायरी का जिक्र भी कम नहीं है, बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर। अमर, शुक्रिया। वैसे आपकी मुस्कान में भी वही मिठास है जो आपकी शायरी में है। मुस्कुराहट के साथ एक गज़ल का मतला पेश करता है, चांदनी रात हो या दिन का उजाला। आपकी शायरी में बसा है दिल का सारा हाला। सिया आंखों में चमक लाते हुए। वाह, क्या बात कही है आपने। पर देखिए, शायरी में सच की मिलावट नहीं होनी चाहिए। अमर, सच और झूठ दोनों ही शायरी का हिस्सा होते हैं, पर जहां दिल का मामला हो वहां तो बस सच ही सच होना चाहिए। सिया, सच कहा आपने, पर कभी कभी सच भी गहराई में छिपा होता है। दोनों के बीच बहस का माहौल बनने लगता है। अमर, हल्की मुस्कान के साथ। सच अगर छिपा हो तो उसे उजागर करने का हक सिर्फ शायर को है। सिया आंखें तरेरते हुए। लेकिन हर सच का हक किसी और को भी हो सकता है, शायर अकेला उसका मालिक नहीं। फिर एक शेर कहती है, सच की राह पर जो चले वो मंजिल पा ही जाता है, पर हर सच्चाई को सिर्फ शायर ही समझ पाता है। अमर, कभी कभी सच को छिपाना भी एक कला होती है, और इस कला में शायर ही माहिर होते हैं। अपने शेर से जवाब देता है, शायरी में छिपे हैं हजारों राज, दिल के जख्मों का बस यही है इलाज। सिया अमर की शायरी पर मुस्कुराते हुए। शायरी दिल की आवाज है, और आवाज को दबाने की कोशिश कोई नहीं कर सकता। अपने शेर से पलटवार करती है। दिल की आवाज को सुनना है तो सच्चाई के सफर में चलना है। अमर, थोड़ा गंभीर होकर। आपकी बातों में दम है, पर दिल की आवाज कभी कभी खामोशी में भी छिपी होती है। सिया गहरे सोच में पड़ते हुए। खामोशी भी एक शायरी है जिसे सिर्फ समझने वाले ही समझ पाते हैं। एक शेर पेश करती हैं, खामोशी की जुबान समझने वाला चाहिए, दिल के दर्द को भी कोई पढ़ने वाला चाहिए। अमर, प्रभावित होते हुए। सचमुच आपकी शायरी में एक अलग ही जादू है, शायद इसीलिए आपकी बातें दिल तक पहुंचती हैं। फिर से शायरी कहता है, दिल की गहराइयों में छुपा है एक दर्द जिसे आपके लफ्जों ने कर दिया जाहिर। सिया नर्म मुस्कान के साथ। शुक्रिया, पर देखिए, कभी कभी शायर भी अपने दिल की बातों को नहीं समझ पाते। एक गज़ल का मतला कहती है, दिल की बात को शब्दों में उतारना आसान नहीं, हर एक जज्बात का इजहार करना सस्ता नहीं। दोनों शायर एक दूसरे की शायरी से प्रभावित होते हुए करीब आते हैं। अमर, थोड़ी गंभीरता के साथ। आपकी शायरी में एक खासियत है जो मुझे बहुत भाती है, शायद आप भी मेरे दिल की बात समझ सकती हैं। सिया थोड़ा शर्माते हुए। अगर दिल की बात को शायरी में उतार सकें तो मैं जरूर समझ सकती हूँ। अमर, दिल की बात को शायरी में कहने की कोशिश करता है। दिल की बातें अगर समझ सको तो इश्क के रंग को महसूस कर सको। शायद हम दोनों के दिल एक ही आवाज में धड़कते हैं। क्या आप भी इस इश्क के सफर में साथ चलेंगी? सिया मुस्कान के साथ। दिल की धड़कनों में अगर एक राग है तो शायद ये इश्क का आगाज है। आपके साथ इस सफर में चलना चाहूंगी, शायरी के हर लफ्ज में इश्क का नूर भरना चाहूंगी।
दोनों एक दूसरे की आंखों में देखकर मुस्कुराते हैं, उनके बीच की दूरी मिटने लगती है। अमर खुश होकर, शुक्रिया सिया, आपने मेरे दिल की बात समझ ली। अब मैं इस शायरी के सफर को आपके साथ आगे बढ़ाना चाहता हूँ। सिया, प्यार से। अमर, आपकी शायरी और आपका साथ मुझे बहुत पसंद आया। मैं भी इस सफर को आपके साथ जीना चाहती हूँ। दोनों एक दूसरे का हाथ थाम लेते हैं और इश्क की इस नई राह पर साथ चलने का फैसला करते हैं। अमर, गहराई से। अब हमारी शायरी में सिर्फ इश्क की बातें होंगी, हर लफ्ज में मोहब्बत की खुशबू होगी। सिया, मुस्कुराते हुए, हर शायरी में हमारी मोहब्बत का रंग होगा। दिल से दिल का सफर अब कभी खत्म नहीं होगा। दोनों की शायरी में इश्क की एक नई कहानी बनती है जो अब तक अधूरी थी। समाप्त।